नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर रितिका शर्मा और मेरे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की ये वीडियो रहने वाली है इस मौसम चेंज में जिन लोगों को सूखी खांसी है उससे रिलेटेड होम्योपैथिक दवा के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले आज तीज है तो मैं सभी महिलाओं को तीज की शुभकामनाएं देना चाहती हूँ। आप सभी को तीज बहुत मुबारक और आप सभी की हेल्थ सही रहे और सब अपने काम को सुचारू रूप से करते रहें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए, बारिश के मौसम में अक्सर देखा जाता है कि गला खराब, उसके बाद जुकाम और बुखार, ये तीन लक्षण मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल को अफेक्ट करते हैं। तो होम्योपैथी के अंदर अलग अलग चीज के लिए अलग अलग दवा होती है, हर मैं वीडियो में आपको बताती हूँ। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जो एक तो सूखी खांसी है उसमें क्या दवा देनी चाहिए, और अगर पेशेंट को बारिश के मौसम में सूखी खांसी के साथ फीवर आ जाए, बुखार आ जाए, तब कौन सी दवा देनी चाहिए। होम्योपैथी में बहुत बेहतरीन मेडिसिन है जिसका नाम है ब्रायनिया। तो ब्रायनिया अल्बा की 30 पोटेंसी ड्राई कफ के दौरान जब पेशेंट को सूखी खांसी है तब उसे दी जाती है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। ये 1 हफ्ते तक कंटिन्यू करनी होती है ये मेडिसिन, दिन में 3 बार। दूसरी हम बात करें कि अगर सूखी खांसी के साथ पेशेंट को इतनी ज्यादा खांसी आ रही है कि खांस खांस के उसकी तबीयत बिगड़ गई और उसको फीवर भी हो गया मौसम चेंज की वजह से, और खांसते खांसते पेशेंट को यूरिनेशन भी हो रहा है, कुछ ड्रॉप ऑफ यूरिन निकल जा रहा है, पेशेंट कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, तो ऐसे केस में आप पहले 1 हफ्ता ब्रायनिया कंटिन्यू करेंगे। और जिन पेशेंट्स को यूरिन नहीं कंट्रोल हो रहा है सूखी खांसी के दौरान, उन पेशेंट्स को 1 डोज फॉस्फोरस 200 पोटेंसी की उस यूरिन को उस खांसी के दौरान कंट्रोल करने के लिए काफी रहेगी। दूसरा मैंने बात की कि भाई बुखार अगर आ जाए पेशेंट को सूखी खांसी के साथ तो कौन सी देंगे मेडिसिन इस मौसम में। देखिए, एक यूपेटोरियम पर्फ नाम की मेडिसिन है होम्योपैथी में, उसकी 30 पोटेंसी रिपीटेटिव डोजेस के अंदर दी जाती है अगर पेशेंट को बुखार आता है बारिश के मौसम में। क्योंकि जब बारिश के मौसम में बुखार है तो पेशेंट की मांसपेशियां, बोन्स सब पेन करती हैं। बुखार के अंदर पेशेंट को बोन्स में पेन होता है, तो इसीलिए इस दवा को हम होम्योपैथी में बोलते हैं ब्रेक बोन फीवर की दवा। ठीक है, जब आपका सिम्टम ऐसा हो कि हड्डी टूटने जैसा पेन सिवियर आपको हो रहा है, हाई ग्रेड फीवर आपको हो रहा है और बरसात के मौसम में हो रहा है और सूखी खांसी के साथ हो रहा है, ऐसे बुखार में यूपेटोरियम पर्फ बहुत ही पावरफुल और बढ़िया मेडिसिन है होम्योपैथी की। आशा करती हूँ आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा, नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें ताकि होम्योपैथी से रिलेटेड और ज़्यादा वीडियोस और अवेयरनेस और दवाइयों के बारे में मैं आपको जानकारी दे सकूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।